हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं टाटा नैनो की। इसका ये ब्रेकडाउन गाड़ी आया। इसका प्रॉब्लम क्या है मैं बताता हूँ। इसमें है ना, क्लस्टर में चेक इंजन लाइट आता है, वो नहीं आ रहा है और गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा। ठीक है, स्टार्ट नहीं हो रहा। अभी हम उसी पे काम करेंगे, क्या प्रॉब्लम है और देखेंगे। पहला स्टेप में अपन फ्यूज़ चेक करेंगे। ये देखिए इश्यू का फ्यूज़ है। ठीक है, इसको पहले चेक करेंगे, इसके वजह से चेक इंजन नहीं आ सकता। इसका दोस्तों फ्यूज का लोकेशन है ये। अपने को ये वाला फ्यूज चेक करने का है, 1 2 3 तीसरा नंबर, ये वाला 1 2 3। ये चेक करेंगे पहले। सेकंड आपको करके दिखाता हूँ। हाँ, ये देखिए लाइट जला। ये दोनों तरफ अगर लाइट जल रहा है तो आपका फ्यूज़ ओके है। या तो एक तरीका और, इस फ्यूज़ को निकाल के भी आप चेक कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। निकालने के लिए ये इस पे एक टूल देता है यहाँ के, तो अभी है नहीं इसमें। ये देखिए दोस्तों, इसका प्रॉब्लम है ये, इसका मेन सॉकेट है ये रस्टी होके ख़राब हो गया। तो अभी इसको हम क्या करेंगे, रिपेयर करेंगे, क्योंकि अलग से मिलेगा नहीं, वायरिंग के साथ आएगा। इसको रिपेयर करके अपन आगे का प्रोसेस देखेंगे कि गाड़ी मेरा स्टार्ट होता है कि नहीं। हेलो दोस्तों, अभी हम इसको रिपेयर करने वाले, उसके बाद देखेंगे कि हमारा गाड़ी स्टार्ट होता है कि नहीं। इसका सॉकेट मिलता है तो आप सॉकेट भी डाल सकते हैं, नहीं तो फिर कट करके तो लास्ट ऑप्शन है, मजबूरी में लगाना पड़ता है। हमने दिन को इसको रिपेयर कर लिया। अभी देखेंगे गाड़ी अपना स्टार्ट होता है कि नहीं। ये देखिए इसका चेक इंजन भी आ गया है, ये देखिए स्टार्ट होता है।